रामपुरा का हम पूरा स्वरूप बदलेंगे। हम लोगों ने आज यहाँ उद्घाटन किया है और इसका कार्य कल से शुरू हो जाएगा और ये दिव्य भव्य मंदिर का सौंदर्यीकरण हो जाएगा। इसके साथ ही अभी रामपुरा के अंदर आज ही बहुत बड़ी एक सौगात मुख्यमंत्री जी ने हमें दी है। रामपुरा के अंदर 2 करोड़ 12 लाख रुपए की सड़क और नाली हमारी काली मंदिर से शुरू होकर कटोरी मंदिर होते हुए जो गुरुद्वारे तक जाएगी, वो सड़क का भी बजट पास हो गया है। वो भी रामपुरा को हम समर्पित कर रहे हैं। रामपुरा के अंदर हम एक आयुष्मान मंदिर खोलने जा रहे हैं जहाँ पर मुफ्त में इलाज मिलेगा, जहाँ MBBS स्तर के डॉक्टर बैठेंगे, दवाई मिलेगी, कोई पर्ची नहीं है। हमारी गर्भवती बहनों का इलाज होगा, जो नवजात बच्चे हैं उनके जो इंजेक्शन है वो भी मुफ्त में लगेंगे।